Hello dear kids, welcome to Kids Basic Education classes. Students, in our today's class, we are talking about phonic sound of K and phonic sound of L. बच्चों, आज की क्लास में हम K के phonic sound को समझेंगे और L के phonic sound को समझेंगे. ओके? See, phonic sound of K is K and phonic sound of L is ला. तो यहाँ K का phonic sound K होता है और L का phonic sound ला होता है. Let's see with example. चलो अब हम इस एग्जाम्पल से समझते हैं. ओके? See the example. K. Kite. Key. Kite means पतंग. आप सभी जानते हो. Key means चाबी. बच्चों, जब आप kite इस वर्ड को रीड करते हो तो K में आपको किसका साउंड आता है? का का. ओके? तो K phonic sound is का. ओके? काइट. बोलकर देखेंगे सारे बच्चे. काइट. क से स्टार्ट हो रहा है. ओके? तो यहाँ K में हमें का साउंड सुनाई देता है. तो K का phonic साउंड का हुआ. की में भी हमारा का है. ओके? हमें का साउंड सुनाई देता है. Understood? Now see L sound. Okay? L sound. Example, lamp. Lamp means दिया, दीपक. Okay? Lamp. सारे बच्चे रीड करेंगे मेरे साथ. लैम्प. जब बच्चों आप लैम्प रीड कर रहे हो तो आपको एल में किसका साउंड सुनाई देता है? ल. लैम्प. ल. सारे बच्चे मेरे साथ रीड करो. लैम्प. लैम्प. ल. ओके? हमें यहाँ ल का साउंड सुनाई देता है. तो एल में ल का साउंड है. ओके? नेक्स्ट रीड दिस वर्ड. लेडी. लेडी मीन्स औरत. ओके? लेडी. लॉयन. तो यहाँ पर लेडी एंड लॉयन में दोनों ही वर्ड्स में आपको एल में ला सुनाई देता है. तो एल का साउंड क्या हुआ? ला. अंडरस्टूड? तो बच्चों, आज की क्लास में हमने K एंड L के phonic साउंड को समझा और नेक्स्ट क्लास हम हमारे न्यू phonic साउंड के साथ मिलेंगे. और तब तक के लिए आप सभी का होमवर्क है, आप सभी इंग्लिश की बुक से K एंड L साउंड वाले वर्ड्स को फाइंड करेंगे. देन उन्हें अपनी नोटबुक में लिखेंगे. ये होमवर्क आपके सभी phonic साउंड के लिए है. ओके? जितने भी phonic साउंड आप पिछली क्लासेस में भी रीड कर चुके हो, उन सभी के आपको वर्ड ढूंढने हैं अपनी इंग्लिश की बुक में से और उन्हें लिखना है. ओके बच्चों, आप इस होमवर्क को साथ में करते चलोगे तभी आपको ये phonic साउंड ज्यादा अच्छे से समझ पाओगे इनको और आप वर्ड्स को भी रीड कर पाओगे इजीली. ओके? तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में. बाय स्टूडेंट्स.